हेलो गाइस, नमस्ते, सत श्री अकाल। ये है सिल्विया डेयरी फार्म। ये हैगा बच्चे 6 महीनों के अलग पाए हुए आ। साडा मद्रासी भरा ये पट्ठे पाउंदा, मैं भी ਉਹਦੇ ਨਾਲ ही हुंदा वां। ते इधर है 25-20 बच्चे तो खड़ा साडा हाथी जिहदे नाल पट्ठे पाईदे आ। ते माड़ी झलक मेरी भी आऊगी। ये हैगा मैं जिहड़ा शवल ड्राइवर। ये आ गए साढ़े बच्चे यानी 1.5 साल के। ईद के बेचने से बेचे 10-12 विके आ, बाकी 12 बच्चे बाकी रह गए हैं। ये भी शायद अलहमदुलिल्लाह वड्डी ईद ते विक जाएंगे। तो इस तो बाद बच्चे आ गए आ महीने के आ गए, महीने के 10 दिन महीने के आ। बाद जोड़े दुध पी के छड्ड देंगे, दुध छड़ा दईदा वा, पट्ठे खान लग पेंदे आ। ते वो अंदर जो भगाने जे कोल अंदर बच्चे डके हुए आ, और वे अंदर खड़े आ धुप दा करके। ये भी बच्चे आ। तो इसके बाद ट्रैक्टर ते बैठ के तुर पे गां। तो ये साडियां आ गई गावां। और ये सून वालियां भी दुध भी दिंदियां, कोई घट दुध हो गया इन्हां दा, इस करके अलग कर दईदे आ जानवर। इन्हां नूं फिर तूड़ी ज़्यादा ते दुध वाले पट्ठे घट पाईदे आ। ये हो गए आ। तो उस बाद इत्थे एक साडी छोटी जी जानवर अल्लाह दी छोटा जिहा जानवर आ, जिन्हों को पंजाबी साडा पाकिस्तानी भरा जिहड़ा दुध फोरमैन दुध कड्ढदा वा, गावां दा चोंदा वा। तो इत्थे छोटी जी घुग्गी है माड़ी बीमार। इत्थे निगाह गई सी साडे पाकिस्तानी फोरमैन जिहड़ा दुध कड्ढदा। फिर ओहदे विच माड़ी जी क्लिप मैं लई सी, और उत्थे थल्ले पिया वा। और ये जूमिंग कर भी और जूमिंग हो गई, और ये घुग्गी थोड़ी बीमार आ। तो वो सामने खड़ा वेट करन दिया कि तू गां आ जा। तो इधरले पासे जिहड़ा सज्जे हत्थ इधर बच्चे आ, वो हैगा वा 3 महीनों के बच्चे। इधर साडा आ बच्चे भी आ जिहड़ा ये थोड़े वड्डे आ। इन्हां नूं अलग अलग कैटागरी दे जिद्दां 2 महीने के 4 महीने के अलग अलग बच्चे कर दिंदे आ। जिद्दां जिद्दां वड्डे हुंदे जांदे उद्दां वक्खरे सपनियां दे विच वाड़ दईदे बच्चे। तो उस बाद जिथे धारां कड्ढदे आ वो भी तुहानूं दूर तो दिखाउणा मैं। ये मेरा फस्ट ब्लॉग आ। ब्लॉग देखियो, प्यार बख्शियो, तो कमेंट करो, शेयर करो। और साडा धारां निकलदियां वा गावां दियां, उत्थे दुध चोण दा मशीनां राहीं। टाइम लगा वो भी दिखाऊँगा, पर इत्थे